पूरा माहौल शोकाकुल है। मंत्री और वहां आए हुए सभी प्रजा भी शोकग्रस्त हो गए। किसी को कुछ पता ही नहीं चला कि क्या बोलना है, कौन किसको ढाढ़स बंधाए, कौन किसको। यहाँ तो सब दुखी है, सब रो रहे हैं, सब शोकग्रस्त हैं, कौन किसको संभाले, समझ में नहीं आ रहा है। महारानी के नेत्रों से इतने आंसू बह रहे थे, उसके उसके कपड़े तक भीग गए। जैसे कुरर पक्षी अपने पुत्र के लिए विलाप करती है, वैसे विलाप करने लग गई। वे कहने लग गई, अरे विधाता, सचमुच तू बड़ा मूर्ख है जो अपनी सृष्टि के प्रतिकूल चेष्टा करता है। बड़े आश्चर्य की बात है, बूढ़े बूढ़े तो जीते रहते हैं और बालक मर जाए। यदि वास्तव में तेरे स्वभाव में ऐसी ही विपरीतता है, तब तो तू जीवों का अमर शत्रु है। यदि संसार में प्राणियों के जीवन मरण का कोई क्रम ना रहे, तो वे अपने प्रारब्ध के अनुसार जन्मते मरते रहेंगे। फिर तेरी आवश्यकता क्या है? तूने संबंधियों में स्नेह बंधन तो इसलिए डाल रखा है कि तेरी सृष्टि को बढ़ाए। स्नेह बंधन इसलिए है, सृष्टि को बढ़ाने के लिए है, परंतु तू इस प्रकार बच्चों को मारकर अपने किए कराए पर अपने हाथों पानी फेर रहा है। विधाता, समझ नहीं आ रही है क्या? कभी तो ऊपर देख करके विधाता को कोसती, फिर नीचे देख करके बेटे को बोलने लगती, बेटा मैं तुम्हारे बिना अनाथ और दीन हो रही हूँ, मुझे छोड़कर इस प्रकार चले जाना तुम्हारे लिए उचित नहीं है। तुम नहीं जा सकते। आंख खोलो, आंख खोलो, देखो देखो, तुम्हारे पिताजी तुम्हारे वियोग में कितने शोक संतप्त हो रहे हैं। बेटा, जिस घोर नरक में निसंतान पुरुष बड़ी कठिनाई से पार कर पाते हैं, उसे हम तुम्हारे सहारे अनायास पार कर लेंगे। तुम उठ जा बेटा, तुम हमको छोड़ के नहीं जा सकता। जिस नरक को निसंतान पुरुष बड़े कठिनाई से पार कर पाते हैं, कहते हैं जो पुरुष के पास संतान नहीं है, जिस पुरुष के पास संतान नहीं है, वो कहते हैं नरक में जाते हैं। हम ऐसे नरकों को तुम्हारे सहारे अनायास पार कर लेंगे। तुम इस यमराज के साथ दूर मत जाओ, ये बड़ा निर्दयी है यमराज। मेरे प्यारे लल्ला, ओ राजकुमार, उठो बेटा, देखो तुम्हारे साथी बालक तुम्हें खेलने के लिए बुला रहे हैं। तुम्हें सोते सोते बहुत देर हो गई, अब भूख लग गई होगी। उठो, कुछ खा लो, कुछ नहीं तो मेरा दूध ही पी लो। चलो, अपने स्वजन संबंधी हम लोगों का शोक दूर करो। जब भी होश में आता तो ऐसी बातें करती। बोलती है कि आज मैं तुम्हारे मुखारविंद पर वह भोली भाली मुस्कुराहट और आनंद भरी चितवन नहीं देख रही हूँ। मैं बड़ी अभागनी हूँ, हाय हाय। अब भी मुझे तुम्हारी मधुर सुमधुर तोतली